अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, ये आज मैं अनबॉक्स करने लगी हूँ ड्राई फ्रूट की ट्रे। हम लेके आए थे बाज़ार से, बड़ी प्यारी सी क्यूट सी है, तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर दूँ। सर्दियों का सीज़न है, आपको जैसे पता है ड्राई फ्रूट्स तकरीबन हर घर में आजकल होता है कि कोशिश होती है कि लिया जाए, तो उसको रखने के लिए भी फिर कुछ ना कुछ चाहिए होता है। तो ये बड़ी अच्छी सी ट्रे लगी थी, तो मैंने सोचा कि ये ले लूँ। तो ये जी, अब हम इसको खोलने लगे हैं, आप भी देखें। ये 4+1 पीस इसके ऊपर लिखा हुआ है, मतलब ये कि 1 पीस जो है वो ट्रे है और जो 4 पीस है इसके वो बाउल है अंदर, जिसके अंदर ड्राई फ्रूट रखा जाएगा। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ 1 बाय सेट करके। और ये बड़ा अच्छा मुझे लगा था कि बाज़ दफ़ा होते हैं कि जुड़े हुए होते हैं ना पीसीस, तो ये मुझे सेपरेटली अच्छे लगे थे कि आराम से उठा के ये धोए भी जा सकते हैं। एक निकाला और आराम से, और ये इसके ट्रे है और ये इसके अंदर जो है ना आराम से एडजस्ट हो जाएंगे 1 बाय 1। अब जो है इसको इसके अंदर रखते हैं हम। ये देखें, ये आराम से ये बास आजकल वो आ रहे हैं, जॉइंट भी थे कंबाइन भी थे, लेकिन हमें ये अच्छा लगा तो कि ये सेपरेटली जो है आराम से सेट हो जाते हैं और आराम से बाहर निकल सकते हैं। ट्रे के अंदर जो है ये प्यारी सी लुक दे रहा है। काजू और ये थोड़े से अखरोट हैं और ये पिस्ते और ये बादाम। और जैसे कि सर्दियां हैं और आप खाएं और मज़े उड़ाएं और हमारी वीडियोस देखते रहें, और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर और भी कुछ देखना चाहते हैं तो हमें बताइएगा। आप इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।